अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय बर्ड चैनल। आज की वीडियो बर्ड्स लवर के लिए जो है वो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और बहुत ही जो है वो हेल्पफुल साबित होगी। इंशाल्लाह आज की वीडियो में हम 5 ऐसी फूड्स के बारे में बताएंगे जो कि आपके परिंदों के लिए बहुत ही मुफीद हैं और बहुत ही ज़बरदस्त हैं। आज के सीज़न में आप जो है वो सबसे पहली चीज़ मटर हैं, जो कि इस वक्त मार्केट में बहुत सस्ते और इजीली अवेलेबल हैं। इनके छिलके और मटर, ये दोनों चीज़ें आप जो है विटामिन्स के लिए अपने बर्ड्स को दें, जिसकी वजह से आपके जो बर्ड्स हैं हेल्थी और एक्टिव होंगे। एक्टिव और हेल्थी बर्ड्स ही जो है वो अच्छी ब्रीड करते हैं, और इनकी अच्छी ब्रीड के लिए इनके विटामिन्स और इनके कैल्शियम्स का कंप्लीट करना जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा जो हम आपको दूसरी चीज़ सजेस्ट करेंगे वो है सॉफ्ट फूड के बारे में। सॉफ्ट फूड में सबसे पहली जो चीज़ है वो है दाल चना। दाल चना जो है वो आपने अपने परिंदों को भिगो के पानी में देनी है। इसके अलावा जो है वो सुरख लोबिया है, ये भी आप मिक्स करके मुनासिब मिकदार में, यानी एक जैसी मिकदार में मिक्स करके अपने जो बर्ड्स हैं, आपके सनकनोर है, आपका जो कॉकटेल है, उसके अलावा जो है वो रिंग नेक है, रा बर्ड है, इन सब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है लोसन। चूँकि ये आज का जो सीज़न है वो गर्मियों का सीज़न स्टार्ट होने वाला है, तो इसमें लोसन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। जितने भी आपके बर्ड्स हैं उन्होंने माशाल्लाह अच्छे और एक्टिव और हेल्दी बच्चे जो हैं वो दे दिए होंगे। तो इसके लिए जो है वो आपके जो बच्चे हैं उनको हेल्दी रखने के लिए उनके जो पेरेंट्स हैं उनका हेल्दी होना बहुत ही ज़रूरी है, और उनकी जो प्रॉपर सॉफ्ट फूड है वो उनको देना बहुत ज़रूरी है। अपने जो परिंदे हैं इनके विटामिन्स को, इनके कैल्शियम को पूरा करने के लिए आप इनका जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करवाएं। इसके अलावा जब इस सीज़न में परिंदे जो है वो पानी कम पीते हैं, तो उसमें जो कोकम्बर है वो बहुत हेल्पफुल साबित होता है परिंदों के लिए, जो कि इसका इस्तेमाल करते हैं। एक स्लाइस एक पेयर के लिए जो है वो आप यूज़ करवा सकते हैं। आपके पास अगर रा बर्ड है, आपके पास कॉकटेल है, तो इन सब के लिए जो है वो एक स्लाइस जो है वो एक पेयर के लिए काफ़ी होती है। ये छोटे छोटे स्लाइस बना के आप अपने जो परिंदे हैं उनके खाने वाले जो बॉक्स हैं उनमें भी रख सकते हैं। इस तरह की वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को जो है वो आप लाजमी एक दफ़ा सब्सक्राइब कर लें, बेल को ऑल पे कर लें, ताकि हर आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दोस्तों, जितनी भी ये हमारे इर्द गिर्द जो है वो परिंदे हैं, मुर्गियाँ हैं, अगर हमने घरों में शौक़ से रखे हैं, तो इनकी सेहत, इनके वाइटामिन्स के लिए इनकी खुराक का जो है वो ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि ये जितने भी परिंदे हैं इनकी खूबसूरती जो है वो इनके खूबसूरत नज़र आने में है, और इसके अलावा जो है अगर आप इनकी केयर करेंगे तो ये अच्छी ब्रीड देंगे, इनके वाइटामिन्स पूरे होंगे तो ये ज़्यादा से ज़्यादा अंडे देंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा इनके अंडे जो है वो फर्टाइल होंगे। उसके लिए जो है वो पांचवी चीज़ है ब्लैक चने। ब्लैक चने जो हैं वो आप इनको इस्तेमाल करवा सकते हैं। समुद्री जाग जो है वो बड़ी इजीली अवेलेबल है। इसका सफ़ूफ बना के जो है वो अपने लव बर्ड्स को दें, फिंचिस को दें, इसका जो है वो बहुत ज़्यादा आप इस्तेमाल करवाएं। इसके अलावा जो अंडे के छिलके हैं इनका कैल्शियम कंप्लीट करने के लिए, कैल्शियम की कमी को दूर करने के लिए और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों की प्रोडक्शन के लिए जो है वो अंडों के छिलकों का जो है वो इस्तेमाल करें। आप जो है वो अंडों के छिलके लें, ठीक है, देसी अंडे जो हैं वो उनके हों, या फिर वलैती जो अंडे आजकल मिलते हैं बाज़ार में उसके अंडे के छिलके लें, और इनका जो है वो सफ़ूफ बना लें। इसमें थोड़ी सी जो है वो आप मिक्स कर लें समुद्री जाग जो है, तो इनको मिक्स करने के बाद एक सफ़ूफ सा बनाएं, और ये सफ़ूफ जो है वो आप सॉफ्ट फूड में इस्तेमाल करवा सकते हैं। सॉफ्ट फूड के अलावा जो है वो इनकी जो मिक्स फीड मिलती है उसमें आप जो है वो इस्तेमाल करवा सकते हैं। दोस्तों, आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो को अपने दोस्तों के साथ और जो आपके इर्द गिर्द बर्ड्स लवर हैं उनको लाजमी शेयर करें। ओके, अल्लाह हाफिज़। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक खुदा हाफिज़।